टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सुनीता गोयल कुक विद लव में आपका स्वागत करती हूँ। आज आपको होम रेमेडी बनाना बताऊंगी खांसी जुकाम के लिए। यहाँ मैंने 2 से 3 मैंने तेज पत्ता लिया है जिसको टुकड़ों में कट कर लिया है। 4 से 5 मैंने इसमें लौंग ली है। थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर लिया है। 2 पिंच मैंने अजवाइन ली है। 2 मैंने लौंग ली है। सौंफ का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। अगर हम गर्मी में काढ़ा बना रहे हैं तो सौंफ का इस्तेमाल करेंगे हम। सर्दी में काढ़ा बना रहे हैं हमें सौंफ स्किप करनी होगी। आधा इंच का मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है। थोड़ा सा मैंने गुड़ लिया है। ये आधा इंच का टुकड़ा ही मैंने अदरक का लिया है जिसे मैंने अच्छे से कुचल लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना हम। इसमें मैंने पानी लेती हूँ मैं फ्राई पैन में। 1 गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। हमें इतना बॉईल करना है कि ये आधा रह जाए। अजवाइन ऐड कर देते हैं हम। जो भी हमने मसाले अभी आपको बताए थे वो सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देते हैं। ये सौंफ हमें स्किप करनी है। सारे मसालों को हमें ऐड कर देना है और लो फ्लेम पे पकाना है। बॉईल होने देते हैं हम इसे। बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़े बन के तैयार होता है। किसी भी तरह का खांसी जुकाम हो तुलसी पत्ती ऐड कर देते हैं। बुखार हो, बॉडी पेन हो, जॉइंट पेन हो रहा हो, इसको पीने के बाद हमें आराम से चद्दर या रजाई जो भी है ओढ़ के सो जाना है। काढ़ा बन के तैयार हो गया है। गुनगुना चाय की तरह पीना है इसको। बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है। आप एक बार ट्राई करके देखिए। ये होम रेमेडी है, बहुत ही इजी तरीके से बन के तैयार हो जाती है। आप पीजिए और इसका फ़ायदा उठाइए। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। कमेंट करके बताइए कि आपका काढ़ा कैसा बन के तैयार हुआ है।